रात के 12 बजे एक लड़का अकेले ट्रेन में सफर कर रहा था। अचानक सामने एक बूढ़ी औरत काली साड़ी में बैठी दिखी। लाइट झपकी और जब लड़के ने दोबारा देखा तो वह औरत उसकी सीट के पास खड़ी थी। उसका चेहरा उल्टा था। डरते हुए लड़के ने पूछा, तुम कौन हो? औरत हंसकर बोली, यह मेरी ट्रेन है, यहाँ सिर्फ मरे हुए लोग सफर करते हैं। अगले स्टेशन पर ट्रेन रुकी पर लड़का गायब था। उसकी सीट पर सिर्फ एक काली साड़ी और टूटी चूड़ियाँ पड़ी थीं। क्या आप इस ट्रेन में सफर करना चाहेंगे?